हाँ तो बच्चों, मुख्तार सिंह का नाम सुना है तुमने? नहीं सुना। अरे तो फिर क्या सुना है तुमने दुनिया में? मुख्तार सिंह वो आदमी है जिसके नाम से शहर की पुलिस भी कांपती है और पब्लिक भी। बाजार से निकल जाए तो ऐसा लगता है कि शहर में कर्फ्यू लग गया। बाजार खाली हो जाते हैं, दुकानें बंद हो जाती हैं। फिर? अरे फिर क्या, आज उसकी मौत आई थी जो हमसे उलझ गया। वो कैसे? वो ऐसे कि सरकार की तरह वो सारी दुनिया से टैक्स लेता फिरता है। दुकानदारों से टैक्स, ठेले वालों से टैक्स, पाटली वालों से टैक्स। आज हमसे टैक्स मांगने चला है। पूछो किस बात का? किस बात का? सड़क पे चलने का टैक्स। अच्छा। अरे हमने कहा भैया और लोग भी तो सड़क पे चलते हैं, उनसे क्यों नहीं टैक्स लेते, हम ही से क्यों ले रहे हो? कहने लगा तुम्हारी टांगे ज्यादा लंबी हैं, सड़क ज्यादा घिसती इसलिए टैक्स देना पड़ेगा। बस इसी बात पे हो गया मामला शुरू।